हाय। आज भी नई रेसिपी एक लेके आई हूँ। ये काटगल की भरुआ। ये बड़ा स्वादिष्ट बनते हैं। झटपट आप बना सकते हैं इसको। ऐसे चाय के साथ भी बना के खा सकते हैं आप। ये चावल के साथ भी बना के खा सकते हैं। एकदम कम तेल में मैंने बनाया है। आप भी इसको इस तरह से बना के खाइएगा एक बार, और अच्छे लगे तो कमेंट में बताइएगा ज़रूर। अभी आइए हम बनाने के लिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें काकरोल चाहिए। मैंने बड़े साइज़ का काकरोल ले लिया 3। अब इसको हम काटेंगे इस तरह से, आगे और पीछे के हिस्से काट देंगे। और जो काटे हैं इसको हम ऐसे छील लेंगे, या तो ऐसे भी आप कर सकते हैं। हम ऐसे कर लेंगे तो ये जो काटे हैं ये चले जाएंगे। इस तरह से हमने काट लिया। ये हमने इस तरह से साफ़ कर लिया जो काटे थे इसको। अब हम इसको बीच में से फाड़ लेंगे इस तरह से। ये 2 पीस कर लेंगे। ये हमारे घर के हैं इसलिए काफ़ी बड़े हैं और ताज़े भी हैं। बिल्कुल अच्छे हैं, ताज़े ताज़े। अंदर जो बीज है ये ज़्यादा बड़ा भी नहीं हुआ है, इसको खाने में अच्छे लगते हैं। अब इसको हम काट लिए, अब बॉईल कर लेंगे। अब मैंने एक कढ़ाई में पानी चढ़ा दिया। ये मेरे पानी गर्म हो चुके हैं। अब इसमें हम थोड़ी सी नमक डाल देंगे, और इसी में हमने जो ककरोल काट के रखे थे इसको डाल देंगे। ऐसे ये सारा ककरोल मैंने डाल दिया पानी में, और अभी धीमी गैस में इसको ढक के रख देंगे 5 मिनट तक। अब हमारे 5 मिनट हो चुके हैं। हम इसको ढक्कन हटा देते हैं और इसको चेक करते हैं। ये पूरे बॉईल नहीं करना है, 50% करना है। तो हम चाकू से चेक करेंगे। ये हमारे बॉईल हो चुके हैं। अब हम इसको गैस ऑफ कर देंगे और एक बर्तन में निकाल लेंगे। इस तरह से हम निकाल लेंगे। पानी नहीं रहने देना इसको। इस तरह से हमने सारे काकरोल निकाल लेने। पानी बिल्कुल नहीं रहना है इसमें, इसलिए हम अच्छे से पानी नीचे देंगे, इसकी निकाल देंगे ऐसे। सारा जो है हमारे बॉईल हो चुके हैं। ये खाने में बड़ा टेस्टी होते हैं, अच्छे लगते हैं खाने के लिए। अब मेरा ये काकरोल पूरा बॉईल हो चुका है। अब इसको हम ठंडा होने छोड़ देते हैं 5 मिनट। ठंडा होने के बाद हम फिर तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं जब तक ये ठंडा हो। अब मैंने इधर मसाला तैयार कर ली हूँ। 2 बड़े साइज़ की प्याज काट ली हूँ महीन करके। हरी मिर्ची 4-5 काट ली हूँ, और साथ में अदरक लहसुन दरदरा कूट लिया है मैंने। और इस तरफ मेरे काकरोल जो है ठंडा हो चुके हैं। अब इसको हम अंदर के बीज जो है इसको निकाल लेंगे। अब हमारे काकरोल ठंडा हो चुके हैं। अब इसको हम एक चम्मच के सहारे इसको ऐसे करेंगे, और जो बीज है हम इसको निकाल लेंगे। इसे हम निकाल लेंगे और एक साइड में रख देंगे, क्योंकि ये बीज हमने फेंकना नहीं है, हमें ये चाहिएगा। ऐसे हम सारे निकाल लेंगे बीज, और इसको साइड में रख देंगे। ये हमने सारे करेले को ऐसे बीज जो है अंदर के हमने निकाल लिया और इधर इकट्ठे रख दिए। अब इन बीजों को मैंने मसाला तैयार करना है हमें। इसमें जो बीज निकाले थे इसको हम एक बर्तन में डाल देंगे, और जो मसाला मैंने बनाया था इसमें प्याज 2 बड़े साइज़ की प्याज काट ली थी महीन करके, इसको डाल देते हैं। हरी मिर्ची, साथ में अदरक लहसुन। अब इसमें हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी कश्मीरी लाल पाउडर डालेंगे,
और जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़े स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब इसको हम हाथों से अच्छे से मसल लेंगे। सारे मसाला जो है एक साथ अच्छे से मसल लेंगे। इसमें हम थोड़ी सी सरसों को तेल डालेंगे। ये सरसों के तेल थोड़ा डाल दिए कच्चे, और इसको अच्छे से मसल लेंगे। सरसों को तेल डालने से अच्छी खुशबू आते हैं। आप इसको इसी मसाला को ऐसे बना के भी आप चावल के साथ भी खा सकते हैं, अच्छे लगते हैं। अब ये हमारे रेडी हो गए मसाले भरने के लिए। अब जो है कढ़ाई में हम डालेंगे, एक एक करके मसाला डाल देंगे। हाथे से ही डालेंगे हम, अपने हाथ से ऐसे बराबर करके डाल देंगे अंदर। इसी तरह से सारा जो है करेला हमने मसाला भर लेंगे। ये मैंने सारे जो कारगल थे इसमें मसाला भर चुकी है, ये अच्छे से डाल दी हूँ, सभी में भर चुकी हूँ। अब इसको एक साइड कर देते हैं और हम इसमें एक बर्तन ले लेते। फिर से उसी बर्तन में जहाँ मसाला बनाई थी उसी में बेसन डाल दूँगी। 2 चम्मच पड़े, 2 से 3 चम्मच डालिएगा। साथ में थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी जीरा पाउडर, पर जीरा पाउडर भूने डालना है, मैंने भून के रखे थे, इसी को डाली हूँ मैं। और साथ में कश्मीरी लाल पाउडर थोड़ी सी, स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें पानी डाल के हम घोल लेंगे, घोल एक बना लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ी थोड़ी पानी डालूँगी इसमें, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करनी है और ज़्यादा पतले भी नहीं करना है इसको। इस तरह से हमने घोल बना लिया। ये हमारे घोल रेडी हो चुके हैं। अगर थोड़ा गाढ़ा लगे तो आप पानी थोड़ी सी डाल सकते हैं, मैं थोड़ी सी डालूँगी। बस हो गए हमारे ये रेडी बनाने के लिए। मैंने ये जो करेला है इसमें हम बेसन डाल देंगे। इस तरह से भी आप डाल सकते हैं, ये डूबो के भी बना सकते हैं। इस तरह से हम डाल दिए। फिर दूसरे साइड में भी हम डाल देंगे। ये तो आप ऐसे डुबो देना। मैंने कढ़ाई में तेल डाल दी हूँ, गर्म हो चुका है। अब इसको एक एक करके हम डाल देंगे। सीधे तरफ डालना है, उल्टे तरफ नहीं डालना है, सीधे तरफ डालना है पहले। फिर से हम ऐसे चम्मच से डाल देंगे और इसको ऐसे डुबो देंगे पीछे साइड में। और इसको फिर से हम सीधी करके, ये सीधी करके हमने डालना है इसे। इसी तरह हमने सब करेलों को जो है ऐसे भर के हम डाल देंगे बेसन में। ये हमारे एक साइड में हो गए हैं, हम इसको पलटा देंगे। ये देखिए अच्छे से कलर हो गया है इसके, और इसको भी हम पलटा देंगे। और दूसरे साइड में भी हम इन्हें फ्राई कर लेंगे, थोड़ी सी लाल हो जाएंगे तो हम गैस से इसको निकाल लेंगे तेल से। अब हमारे दूसरे साइड में भी हो गए। अब इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और बाकी जो बचे हैं उसको भी हम फ्राई कर लेंगे ऐसे ही। ये हम ऐसे बेसन के भूत डाल के ऊपर सूखी बेसन ऐसे हमने डाल दिए, सिटक दिए, क्योंकि इसमें प्याज और नमक डाला है। इस तरह से हम फ्रिज में रख देंगे और कभी भी आप गरम गरम मेहमान आने से बना के खा सकते हैं। हमारे गर्मा गर्म कारगल की भरुआ बन के रेडी हो गए हैं। ये खाने में बड़ा स्वादिष्ट होते हैं। आप इसको बना के एक बार खाइएगा और अच्छे लगे तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिए, सब्सक्राइब करने मत भूलिए। बाय।